ओ नो, ओ नो, देखो सारा टॉयज पानी में चला गया। कौन ने लोगों को पानी में फेंक दिया है? देखो सारा टॉयज मेरा पानी में चला गया। देखो सब भीग गया है, सबको बुखार आ जाएगा। देखो तो जरा कौन फेंक दिया है यहाँ पे। ओ नो, यहाँ तो प्लेन भी है। देखो, वाह, अरे ये तो मेरा फेवरेट कार है, एनिमल पकड़ने वाला। इसको भी पानी में डाल दिया है। कौन फेंक दिया देखो तो जरा। ओ नो, क्या करेंगे अभी? अरे ये तो हेलीकॉप्टर है, इसको भी कौन फेंक दिया है पानी में? देखो, ओ नो, कैसे होगा? अब देखो अब कैसे निकालेंगे ये लोगों को। ओ नो, ये तो जेसीबी है, न्यू वाला जेसीबी मेरा। ओ नो, अब क्या करूँगा? सारा जेसीबी मेरा भीग गया है। देखो अब चलेगा कि नहीं पता नहीं। देखो तो कितना पानी निकल रहा। और ये क्या है? ये क्या है? देखो तो सही। ओ नो, ये तो स्कूल बस है मेरा वाला। ओ नो, ये तो चलेगा ही नहीं, ये तो पूरा भीग गया है पानी में। ओह नो, ये क्या है? ये तो बैलगाड़ी है। देखो ये भी पूरा भीग गया है। अब कैसे करेंगे? कैसे चलेगा ये? कौन फेंक दिया? देखो तो कौन फेंक के चला गया पानी में। ओह नो, इतना सारा यहाँ पे टॉयज फेंक के चला गया। ओह नो, अब क्या होगा? देखो ये भी गाड़ी है। कितना गाड़ी है यहाँ पे। वाह, मेरा फेवरेट फेवरेट गाड़ी सब यहाँ फेंका हुआ है। देखो अब चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं धो के। वाह, कितना सुंदर लग रहा है अभी। चलो चलो, अभी किसको रखेंगे? अभी हेलीकॉप्टर को रखेंगे। देखो ये कितना सुंदर हेलीकॉप्टर है, और देखो कितना पानी निकल रहा है इसका अंदर से। चलो इसको यहाँ रख देते हैं। वाह, देखो कितना सुंदर लग रहा है दोनों यहाँ पे। और किसको भी रखेंगे? वाह, ये तो जेसीबी है। चलो जेसीबी को भी रखेंगे। वाह, ये तो न्यू जेसीबी है मेरा वाला। वाह, चलो इसको यहाँ रख देते हैं हम लोग। वाह, कितना पानी निकल रहा है इसका अंदर से। वाह देखो, कितना टॉयज हो चुका है मेरे पास। वाह, ये क्या है? ये किसका टोपी है? देखो ये किसका छोटा वाला टोपी है। चलो इसका टोपी इस पर पहना देते हैं। ये देखो इसका टोपी है। अरे पहन लो जरा, टोपी पहन लो। वाह, वेरी गुड। चलो ये क्या है? ये तो प्लेन है, फाइटर प्लेन। वाह, वेरी गुड। चलो इसको भी हम लोग रख देते हैं। वाह, कितना सुंदर वाइट कलर का प्लेन प्लेन है। चलो चलो, तुमको भी यहाँ रख देते हैं। वाह, वेरी गुड। और क्या है? और क्या है हमारे पास? और भी टॉयज है ना। चलो चलो चलो, सबको निकालेंगे। ये तो जेसीबी है, ये तो ऑरेंज कलर का जेसीबी है। देखो तो सही। चलो चलो चलो, इसको भी रख देते हैं यहाँ पे। वाह, चलो, वाह, वेरी गुड। चलो और भी देखते हैं क्या क्या है और कैसा कैसा। अरे ये तो ट्रैक्टर है। वाह, मेरा सबसे अच्छा वाला ट्रैक्टर। वाह, चलो इसको भी रख देते हैं यहाँ पे। चलो चलो चलो, चलो चलो, लेट मत करो, जल्दी रखो। वाह, देखो कितना सुंदर लग रहा है ना। वाह, चलो चलो और भी निकालते हैं क्या क्या है यहाँ पे। अरे ये तो बड़ा वाला जेसीबी है, सबसे बड़ा वाला जेसीबी। देखो ये बहुत ज़्यादा काम करता है। चलो इसको भी निकाल देते हैं। वाह, कितना पानी हो गया है अंदर में। चलो चलो, तुम भी बाहर आ जाओ, तुम भी यहाँ पे लाइन में लग जाओ। वाह, चलो चलो, नहीं तो बुखार आ जाएगा तुम लोगों को। और क्या है? ये देखो, ये तो बैलगाड़ी है। अरे इसका चक्का तो टूट गया है। चलो कोई बात नहीं, हम लोग सबको रिपेयर कर लेते हैं। चलो हम लोग इसको पहले यहाँ पे रख देते हैं। चलो चलो, तुम यहाँ पे रह जाओ। वाह, अब क्या है? चलो इसका चक्का हम लोग रख देते हैं यहाँ पे। वाह, देखो कितना येलो कलर का चक्का है इसका। ओ वाह, देखो इसको भी रख दिए हम लोग। चलो चलो, और क्या है? अरे ये तो बस है, चलो इसको निकालते हैं अभी। वाह, देखो तो कितना बड़ा बस है। वाह, चलो चलो चलो, बस तुमको भी निकाल देते हैं आज। वाह, पानी में क्या कर रहे थे तुम लोग? चलो चलो चलो, बाहर आ जाओ। और कौन है? और कौन है अंदर में? चलो ढूंढते हैं कौन है, कौन है, कौन है, कौन है, निकल जाओ। अरे ये क्या है? ये तो रेड कलर का कार है, बहुत ही फेमस कार है। देखो तो कितना अच्छा कार है, लैम्बोर्गिनी कार है ये तो। वाह, चलो इसको भी यहाँ रख देते हैं। वाह, चलो चलो, और क्या क्या है देखते हैं। चलो चलो चलो, यहाँ फाइंड करते हैं। ओके ओके ओके, निकलो निकलो निकलो, कौन निकलेगा? जल्दी निकलो। अरे कौन है? अरे ये तो कार है, पुलिस वाला कार। देखो कितना सुंदर पुलिस वाला कार है। चलो इसको भी हम लोग रख देते हैं। वाह, वेरी नाइस, कितना सुंदर कार है। देखो तो ज़रा, और भी हम लोग फाइंड करते हैं क्या है। चलो चलो चलो, फाइंड करते हैं, फाइंड करते हैं। कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया? अरे ये रहा, और एक पुलिस कार। वाह, वेरी नाइस, ये तो मैच कर रहा है मेरे ग्लव्स के कलर से। वाह, ब्लू कलर, नाइस कलर। वाह, चलो चलो, और देखते हैं क्या क्या है यहाँ पे। चलो निकलो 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 निकलो, कौन हो, कौन हो? अरे ये क्या है? ये तो ट्रेन लग रहा है मेरे को।
वाह देखो तो कितना सुंदर ट्रेन है, कितना चक्का है इसके पास। वाह चलो इसको भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। वाह वेरी नाइस। और क्या क्या है देखते हैं, चलो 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 चलो। वाह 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 ये भी ट्रेन है। वाह वाह चलो चलो इसको भी हम लोग सामने रख देते हैं, इसके सामने। वाह देखो तो कितना सारा व्हीकल्स हो गया हम लोगों के पास। चलो और क्या है देख लेते हैं। और कुछ है? और कुछ नहीं है। देखो देखो वाह सब खत्म हो चुका है। देखो अब हमारे पास कितना ज़्यादा टॉयज़ हो चुका है। आप लोग बताओ आपका फेवरेट टॉयज़ कौन सा है? देखो तो कितना अच्छा अच्छा टॉय